I'm sure after watching him play the game, even you guys want to come and try these games, so don't worry. You can do that towards the end of the event, you can come and try out the games at Tuskegos. But for now, we throw the conference open for you guys to ask any questions. But sir, before that, I have one or two questions to ask you. So firstly, it's an amazing initiative, but how do you think is this game going to help the movie? How do you think this game is going to help the movie? You know, people keep talking about creating marketing by just putting up posters, or they keep talking about, you know, just letting everyone aware by interviews. I think the time has come. If a movie lends itself, we have so many different areas of interest that we can even make the marketing very entertaining. So when some kid or some youngster decides to take a look at any of these games, to me personally, what happens is not only are they playing a game and enjoying themselves, but besides that, they are getting some knowledge of what the film would be based on. You know, like in this case, they have the 10 different avatars of the villains who get together to become Ravan. Now that is the essence of Ravan. Ki 10 sabse bure jo thoughts hai, ya jo characters history mein bhi paida hai, un sab ka mishran karke Ravan banta hai. To jo ek mythological 10 sir wala hai, humne 10 sir nahi banaye, 10 buri usme khamiyan dal di. So a kid or a youngster gets aware, this is how the film is designed. So the information about the film goes out to people in the most entertaining way. And you know, if you assume that the film is good, and inshallah if it does well, then I think, you know, you get attached to stories. And you know, it's really nice that, like, I'm very attached to, say for example, World Cup football. So when the fever is on, I like to play the game and, you know, be inside that part of experience. So this would help people experience that, and I think it's a great tool to make marketing very entertaining. And of course the reach that India Games has, about what, 100 million people? Okay, if they combine all the platforms, there are more than 500 million people that these games reach out to. So even if mere liye agar usme se ek tihai bhi aa jaye film dekhne ke liye, to bahut hai. And sir, how important do you think was to go social with this game? This is a very different concept of going social with a game. So how important do you think was that? You know, whenever I look around now, more than I know all the games are very important, kids play in different platforms, but when I see my children or I see other youngsters, I think the social gaming, social media itself has become a very huge part of our lives now. So it would be wrong now to ignore it. I'm on Twitter, I'm on Hoosay.com, I'm on Facebook, and you know, on G+, and so all, I'm really social. And so I just figure out that, you know, if you have such social platforms and then you introduce some kind of entertainment, I see my little girl playing things on the social gaming, simple, straightforward, pink looking games. But it's an interesting way to teach people, it's an interesting way to reach people. And then when you're talking about cinema, it's about having a social gathering. It's about having everyone coming together and enjoying an experience which is socially done. So it's an experience of getting together. So I think it's hugely, hugely important. And I would say, not only for a lot of films, a lot of media, a lot of television stuff, even serials, I think they could give it a shot and have a further reach with social media and social gaming. Friends, you are now open to ask any questions to Shahrukh. Hi, Shahrukh. Shahrukh, you're so here. On the left hand side, Shahrukh, what your contribution in this game, and as you were talking about your kids, so did you consult them also, because they are also very gamey, game friendly. तो आपने उनको आर एन या सुहाना को थोड़ा बहुत कंसल्ट किया कि अगर गेम डेवलप कर रहे हैं तो एनीथिंग क्या कॉन्ट्रीब्यूशन? हाँ, मेरा बेटा भी कल या परसों ही पूछ रहा था यार कि नई गेम आ गई. और वो लोग जो हैं बड़े एडवांस लेवल पे चले गए, क्योंकि आई थिंक लड़के थोड़े ज़्यादा अटैच होते हैं गेम्स के साथ, तो वो ज़्यादा गेम्स वगैरह ढूंढते रहते हैं. तो जो दूसरी वाली थी कैजुअल गेम, वो मैंने अपनी बेटी को भी दिखाई थी. शैलजा ने मुझे एक फ़ोन पर और उसके आईपैड पर डाउनलोड करके दी थी. तो दे लाइक इट अ लॉट. एक्चुअली मुझे समझ नहीं आ रहा है कि वो मुझको देख कर खुश हो रहे हैं, या उनको लगने लगा है कि यार ये तो घर का हीरो है, कोई फर्क नहीं पड़ता ये गेम में कोई दूसरा अच्छा बेटर हीरो हो, बैटमैन है कुछ. सो आई कैंट मेक अप, बट आई एम फीलिंग वेरी प्राउड एंड हैप्पी कि मैं उनके पास नई नई गेम्स, आज ये आई थिंक इफ आई एम नॉट मिस्टेकन ये लॉन्च हो जाएगी हमारे प्रेस कॉन्फ्रेंस खत्म होने पर, game.ravanmovie.com. और सो आई थिंक मैं घर जाके थोड़ा सा उस पर लॉग इन करूँगा. तो आई फील वेरी प्राउड, आई होप द गेम इज एंजॉयड बाय देम. द वे आई हैव सीन इट,
मैंने थोड़े से इनपुट्स दिए क्योंकि मैं भी थोड़ी बहुत गेम्स खेलता हूँ, बच्चों को खेलता हुआ देखता हूँ. तो आई ट्राइड टू मेक इट एज यूनिवर्सल अपीलिंग एज पॉसिबल टू इवन माई चिल्ड्रन. इफ माई चिल्ड्रन लाइक इट, आई एम अज्यूमिंग लॉट ऑफ अदर चिल्ड्रन विल ऑल्सो लाइक इट. Once again, guys, I have one surprise for you. The two best questions today, we'll get some special Ravan merchandise. So, try your luck and ask some questions. Hello, Shahrukh, the question is from here. Yeah, yeah. Jyoti. As a layman, I just want to know whether is there a revenue sharing model you have with India Games and Red Chillies, or a common man who is a fan of Shah Rukh Khan can go to the PC and watch, play the game for free? All games are free, they are downloadable free, I think, except jo ye social game hai, iske andar jab aage jaate hai, so there are some micro transactions that you do. मैं कुछ गलत नहीं बोल रहा फिर कुछ ऐसी बात नहीं बोल रहा. एंड देयर विल बी जो कैजुअल गेम है, यू नो जैसे गेम जब डाउनलोड करते हैं, सो आई थिंक एक छोटा सा उसमें प्राइस अटैच्ड होता है मोस्ट ऑफ दीज एप्स. आई डोंट नो इफ वन इज अवेयर ऑफ, बट मोस्ट ऑफ द एप्स भी डाउनलोड लगता है टेलीफोन पे, हर चीज़ ऑटोमेटिकली मुफ्त में आ रही है, लेकिन कहीं ना कहीं भी छोटा सा चार्ज होता है. सो आई थिंक इट इज बीन आई टेल यू टेल देम टू टेल यू द एग्जैक्ट प्राइस, बट वी ट्राई टू कीप इट ऑब्वियसली एट अ लेवल वेयर रेगुलर गेम्स आर and everyone can go and play. Halanki as you jaise level badhte rahenge jo dikho uske andar jo dungeons aur cheeze hain, aap pehle level tak hi khelo yaar, hamari aukat utni hai, pehle level tak khel ke hum chhod dete hain, aage tak wo bade bachchon ko jaane do. But there is a revenue sharing. I'm really sorry, I'm very bad with business, so if you want to know how we are sharing revenue with them, mujhe bhi malum pad jayega, isse pooch lo, vishal aapko bata do. And one more question for the producer Shah Rukh Khan, what is the percentage of money you are going to invest on this compared to the cost of the film? I have not invested any money into India Games. As a matter of fact, every time when they come forward with an idea or a thought, I think the biggest benefit that you get working with India Games is that they do all of this free of cost for you. They develop it for you, and actually that's the whole setup of the company. They have such talent around the world now that they take all this and the service they give you free of developing the game. Post that, obviously they have to make up their costs, they have to make up run a company, so I'm sure there are different methodologies to be able to get that back. Plus if there is a profit in games, then we share that with them without really having to invest in it. So it's quite a win-win situation for a producer like me, or we even tried with cricket, which we could not pull off because time nahi tha us. Lekin I think ek acha platform milta hai, inka experience milta hai, game development free mein hota hai, aur agar chal jaye so I think there is some revenue also that can come through. But if you want to know the details, you can ask Mishan. Yeah, as Shah Rukh said, the game development is free, but actually it's not free. We are investing this money in creating this game. And the model is, the new word is called freemium, which is we give you the game for free to try. You can either play a few levels, or in the case of the social game, you get a few limited powers of G1 to play the game. But as you want more powers, you can buy, and the power can be as cheap as 5 rupees and as expensive as 500 rupees. So depending on what power you may want to use, that may come. And of course, we then have a revenue sharing arrangement between us and Red Chillies. So it's a fairly established model, and we believe that IP owners who are creating world-class IP, this is one of the best ways for them to exploit. And tell me frankly, to what extent has Parle G subsidized your product? So of course, we have Play as our in-game advertising sponsor. It's again a very unique thing where the power which is being used inside the game is actually Parle G, and they are one of the partners. Of course, advertising revenue for gaming is much smaller in percentages. Our consumer revenue will be much larger. So yeah, advertising revenue would be there, but we believe consumer revenue will be larger. अच्छा, गेम के अंदर गोलियाँ लगेंगी तो अभी जैसा बता रहे विशाल, एक हेल्थ पैक है, उसको अगर दे दोगे तो जल्दी से मैं फिर से जिंदा हो जाऊँगा. ये अच्छा है बॉयफ्रेंड्स के लिए, हस्बैंड्स के लिए, गर्लफ्रेंड वगैरह मारे भी तो जल्दी से हेल्थ पैक पहनो तो ठीक हो जाओ. तो तुम भी याद रखना, कभी कोई लड़की वड़की परेशान करे, थप्पड़ मारे मत.
मुझे फिल्म तो जल्दी से हेल्प बैक करके वापस. सो दैट्स वन गुड थिंग. सो आई वोंट डाई इन दिस गेम, दैट्स वन थिंग. तो किसी भी लड़की को रोना नहीं पड़ेगा. मैं तो ये उम्मीद करता हूँ लड़कियाँ ये गेम खेलें पहले यार. नॉर्मल लड़के खेलते रहते हैं वाली गेम. Shahrukh, your association with Bollywood Hangama also been for a long time. What was the reason to go with UTV? In fact, like, they must have approached you also for this particular thing. I think you know, जो gaming का जो reach है और gaming की जो experience है, obviously, I mean, you know, these are all companies we've been associated for years and they're all friends. But I think जिस level पे हम रावण के लिए gaming करना चाह रहे थे, I think वो to be really honest, विशाल met me before and Ronnie के साथ बहुत पहले, और हम बहुत I think डेढ़ साल even picture की shooting से पहले हमने बातचीत करना शुरू की थी, क्योंकि ये दो तीन महीने में नहीं develop होती. बहुत जैसे मैंने बोला, investment भी लगता है, वक्त भी लगता है, और फिर फिल्म की कहानी को लेकर थोड़ा सा उस पर बेस करना, जैसे उन्होंने कैरेक्टर्स भी बेस किए तो हमारा सूट जब तक आया है. So I think we started at a very early level with the UTV India Games. Plus, I personally feel that for this movie, this kind of bigness and variety in games was necessary, which required that kind of investment plus time. So India Games was really forthcoming, and you know, Ronnie's also an old friend, and they had shown me what all they've been doing and the level that we can reach. And these games are both high level ki hai. Matlab they are not. दो ढाई साल पहले से स्टिक ड्राइंग की होती थी. सो दे आर बिकमिंग बेटर इन टर्म्स ऑफ ग्राफिक्स, इन टर्म्स ऑफ मूवमेंट, इन टर्म्स ऑफ स्मूथनेस एंड लुक. सो आई जस्ट फेल दैट दिस वाज द राइट प्लेटफॉर्म एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम टू स्टार्ट. शाहरुख, आई हैव अ क्वेश्चन, सिंपल वन, टू क्वेश्चन एक्चुअली. वन, ओवर हियर शाहरुख, हियर हियर हियर. हाय शाहरुख, ऑलराइट, सो टू क्वेश्चंस. वन, इज देयर अ मल्टीप्लेयर एस्पेक्ट टू द गेम? जो बेसिक सोशल गेम है, आई थिंक यू नो नॉर्मली मल्टीप्लेयर ऐड होने वाला है अपडेट के अंदर. अभी आई थिंक सिंगल प्लेयर है, और बट आई थिंक सोशल गेमिंग के लिए दोज काइंड ऑफ थिंग्स हैव टू बी एडेड, सो दे विल बी एज द अपग्रेड कम्स. और मैंने कॉमिक बुक लिखी है, जो हमने ऐसा सोचा था कि पिक्चर के अंदर जो गेम है, वीडियो गेम जो चल रही है, उसकी कहानी क्या है. तो उसकी जो स्टोरी है वो इसमें नहीं है, लेकिन एक बेसिक आइडिया जो है कि जो रावण है वो 10 बुराइयों से बना है, और जीवन जो है वो गुड वन है, अच्छा है. क्योंकि मैं इस आइडिया को बड़ा बेसिक रखना चाहता हूँ. जो हमारी फिल्म की कहानी है उसके अंदर बच्चा जो है मेन है, जो बीवी है जो करीना वो प्ले कर रही है वो बहुत मेन कैरेक्टर है, और जो फादर का रोल प्ले कर रहे हैं जो मैं कर रहा हूँ शेखर, वो बहुत मेन है. उन तीनों को हमने इसमें टच नहीं किया है. हमने बेसिकली सुपर हीरो और सुपर विलन के बीच में जो कश्मकश या लड़ाई या जंग होती है उसको हाईलाइट किया है. बिकॉज नॉर्मली दीज गेम्स आर अबाउट शूटिंग एंड हिटिंग एंड बीटिंग एंड यू नो ट्राइंग टू क्रॉस डिफरेंट लेवल्स. सो आई थिंक द स्टोरी लाइन का एक बेसिक आइडिया कि सुपर हीरो फिल्म है वो है, बट मेन स्टोरी मोड ऐसा नहीं है कि जो मूवी की प्रीक्वल या सीक्वल है. But to be really honest, yeah, if the film is liked by people, I would really like to go there and try to make a prequel or a sequel on the game first and see and test it, you know, how people like it. Khan sir, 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 Ravan ki music launch se lekar ab tak aap har dusri jagah ja rahe hain, wo promote kar rahe hain. Abhi kal bhi aap kahin jayenge, phir parso bhi aap kahin ja rahe hain. Aaram kab karte hain aap? Pehla sawal. दूसरा ये है कि हर जगह आप ही मौजूद हैं. अर्जुन रामपाल ने सबको पता है कि रावण का लोग आप शायद दशहरे के दिन अनवील करेंगे, लेकिन करीना की नजर नहीं आई, उसकी वजह ही बताइए. करीना यार परसों थी हमारे साथ दिवाली के एक फंक्शन पे, वो आई थिंक रूम में है जहाँ तक मुझे उनके स्टेटस से मालूम है. और वो बेचारी मुझको हर जब भी मैं अगर फंक्शन पर जाता हूँ फ़ोन आता है कि शाहरुख कैन आई कम अलोंग, थोड़ा इटली से आने में थोड़ा टाइम लग जाएगा. वैसे ही मैं लेट पहुँच रहा हूँ, तुम अगर इटली से आओगे तो और भी लेट हो जाएगा. So I just thought that I'll, but she will start joining me. I think हम एक सिटी टूर पर जा रहे हैं. और टू बी रियली ऑनेस्ट, हमने जो ये जो टाई अप्स किए हैं, मैं बहुत सच्चे दिल से बता रहा हूँ, ये एज अ प्रोड्यूसर किए हैं मैंने, और एज एन एक्टर एज पर्सनल लेवल पर किए हैं. कभी कभी मुझे बुरा भी लगता है कि मैं सब एक्टर्स को जमा करके मंच पर ले जाऊँ, जो एक रेगुलर मार्केटिंग के स्ट्रक्चर्स नहीं है. बट अर्जुन, अरमान, जैसे मैं अरमान को उस दिन लिटिल चैम्प्स में ले गया, मुझे लगा वो बच्चों का प्लेटफॉर्म है,
मुझे उन्हें तकलीफ देते हुए बुरा लगता है कि हर प्लेटफॉर्म जो एक प्रोड्यूसर का प्लेटफॉर्म है जिन्होंने हमारे पार्टनर्स को जो मदद की है फिल्म बनाने में, मैं हर एक्टर को वहाँ ले जाऊँ, पर जैसे जैसे रेगुलर फंक्शंस हैं, जैसे म्यूजिक लॉन्च था तो उस पर करीना थी, अर्जुन थे, छोटा बच्चा था, अरमान था, सारे एक्टर्स थे, सतीश भाई थे, दिलीप था, इन सब थे. सो वेयर एवर द रेगुलर एरियाज आर, दे मोस्ट सर्टनली गोइंग टू बी देयर. एज अ मैटर ऑफ फैक्ट आई थिंक 6 या 7 तारीख के बाद करीना मौजूद भी है, थोड़ी अवेलेबल भी है, आई थिंक थोड़ी शूटिंग में मसरूफ है, और आई एम वेरी क्लोज टू करीना यार, सो आई फील लिटिल बैड कि मैं सिर पर बैठ के बोलूँ अभी मुझे ये डेट चाहिए. एंड अर्जुन इज डबिंग एक्चुअली, उसकी डबिंग पिक्चर में बहुत ज़रूरी और अहम है, थोड़ी अलग किस्म की है, तो वो भी जो है बेचारा 4-4-3 ज़्यादा घंटे डब नहीं कर सकता, थोड़ी आवाज़ चेंज की भी है, सो ही इज डबिंग, बट व्हेनेवर आई कॉल देम दे विल कम, बट आई हैवंट रियली बीन कॉलिंग देम एंड आस्किंग देम. मैं कहा एक ही आदमी की नींद उड़े और होश उड़े तो बेहतर है, सारी टीम की अभी नहीं कर पाऊँ, बाद में तकलीफ होगा. हाय, आराम कब करते हो? चुपचाप से सो रहा हूँ, किसी को मालूम नहीं पड़ता. डॉन ऐसी एक मूवी है जिसका गेम बन सकता है, और उसके अंदर ये वाली जो डॉन मूवी है ज़्यादा थ्रिलिंग थ्रिलर स्टोरी है कम्पेयर टू द लास्ट डॉन, तो उसके अंदर काफ़ी सारे प्लान्स और एक्शन प्लान कर सकते हैं. इंटरेस्टिंग थिंग, आई डोंट नो व्हाई आई टॉकिंग टू रितेश फरम, सो आई थिंक इंडिया गेम्स इज ऑलरेडी इन टॉक्स विद देम, बट या डॉन 2 कैन रियली लेट इटसेल्फ, एंड मैं भी थोड़ा सा प्रोड्यूस कर रहा हूँ, आई वुड लव इट टू हैव अ गेम. हर पिक्चर का नहीं हो सकेगा, जैसे दिल वाले ये कह रहे हैं हम गेम नहीं बनाएंगे उसके उसमें कैजुअल गेम बन सकता है कि गाना गाते रहो, ये कहते हैं ऐसी लव स्टोरीज की गेम्स नहीं बनती हैं, कहते हैं तो आइए, तो फिर दैट मीन्स यशली वाली जो अगली पिक्चर है उसकी भी गेम नहीं होगी. हाँ, यू कैन फ्लाई द पिजन्स एंड ऑल, सो बट यस आई वुड लव टू, कोई हर फिल्म की नहीं बन सकती शायद, लेकिन कोई कहानी लैंड करे उसको थ्रिलिंग या एक्शन मंच पे, तो आई थिंक यस वी कैन मेक इट, आई वुड लव टू डू इट. मुझे लगता है, और मैं सच कह रहा हूँ ये इसलिए नहीं कि हमारी फिल्म गेम्स के बारे में, बट जैसे जैसे फ्यूचर अब हमारा बढ़ रहा है, आई थिंक मीडिया प्लेटफॉर्म्स जो अलग हो रहे हैं, जैसे 10 साल में टीवी इतना आ गया, आई थिंक कंप्यूटर अभी आ जाएगा, इंटरनेट आ जाएगा, और सोशल मीडिया और गेमिंग जो है बढ़ती जाएगी, सो इट विल बिकम एन इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट, नॉट ओनली लाइक ज्योति वाज आस्किंग मी, नॉट ओनली जस्ट फॉर द मार्केटिंग पार्ट, बट एक्चुअली एज अ रेवेन्यू स्ट्रीम ऑल्सो. Which means, जब आप सोशल गेमिंग या नेट पर जाकर गेम्स वगैरह करेंगे, रेवेन्यू के नंबर्स इतने बढ़ सकते हैं कि हमारी फिल्म का बजट बढ़ सकता है, वी कैन ट्रूली मेक वेरी ह्यूज इंटरनेशनल लेवल फिल्म्स बिकॉज ऑफ दीज रेवेन्यूज. वेरी फ्यू पीपल नो दिस मे बी, आई सेड इट बिफोर, बट जहाँ तक मुझे समझ है, गेमिंग की रेवेन्यू जो भी गेम्स वगैरह बनती हैं दुनिया के अंदर आर फार मोर देन फिल्म रेवेन्यू इंटरनेशनली. सो इट्स अ वेरी बिग बिजनेस मॉडल. इंडिया में अभी शुरुआत है, इतना फैला हुआ नहीं है, लेकिन जैसे वक्त पड़ेगा, यंगर होती जा रही है जनरेशन, आई थिंक दे विल टेक ऑन टू ऑल दिस. एक्चुअली उनके चिट्ठी अवतार में जैसे वो करते हैं, बिकॉज हाँ मतलब आधा घंटा पौना घंटा वो आए थे, और उनकी बेटी सौंदर्या जी ने सारी शूटिंग हमारी हैंडल की, क्योंकि हमको बहुत हम बहुत ओवरवेल्म हो गए थे, हमें समझ ही नहीं आ रहा था क्या हो रहा है. कल मैं रात को 4:30-5 बजे हम साउंड कर रहे थे रसूल बुकटी साहब के साथ, जो हमारे साउंड इंजीनियर और डिजाइनर हैं, और तो हम बाहर बैठे हुए थे, एंड वी वर ऑल फीलिंग गूस बम्प्स. हमारे जितने एडीज थे, उन्होंने कहा सर मैं अपने स्टेटस पे लगता रहता हूँ कि पिक्चर हिट है, अब तो सुपर हिट है इंशाल्लाह. इतना आई कैन टेल यू व्हेन आई वॉक्ड ऑन द सेट एंड सडनली यू नो 15 TB the sound came, it was very very heartwarming. मुझे ऐसा लगा कल कि जिस प्यार से और जिस खुशी से हमने ये फिल्म बनाई है वो कुछ 10 गुना ज़्यादा बढ़ गया. एंड अभी इतना मैं उनकी तारीफ के पुल मान सकता हूँ यहाँ, उनकी जो बेटी थी वो 8 बजे शाम को यहाँ से वापस गई, दोपहर को घर आ रही है, उसको एडिट करनी है क्योंकि हमारे पास अभी वक्त नहीं है VFX करने का, तो उनकी पूरी कंपनी और टीम जो है हमारी मदद कर रही है, और कल 2 दिन वो हमारे घर में बैठ के उसको एडिट करेंगे.
tell you the amount of love and professionalism Rajni sir and his whole family has shown. I'm extremely, extremely touched. मैं सिर्फ उनके लिए दुआएं कर सकता हूँ. He's genuinely one of the greatest human beings I have met in all my life. Really. Okay, we just need the last two questions. Sir. Last two questions, please. Last sir, two. बड़ा फनी सीन है एक्चुअली. हमने लोगों को दिखाया था तो मैंने वो सीन मैंने एक्चुअली जब हमने ये डिवाइस किया था अनफॉर्चुनेटली आई थिंक उसके अगले दिन ही न्यूज़ आई थी कि रजनी सर की तबीयत थोड़ी ख़राब हो गई और मुझे तब लगा था कि शायद जैसे अमूमन बुखार या कुछ होता है. देन गॉट टू नो कि थोड़ी तबीयत ज़्यादा ख़राब है तो वो सीक्वेंस जो था बहुत मेरे को इट्स अ वेरी फनी सीन व्हेन आई एम ट्राइंग टू सेव करीना सोनिया इन द फिल्म. बच्चे को बचाने की कोशिश कर रहा हूँ और जो सारे गुंडे हैं वो उनसे लड़ने के लिए तैयार हैं. एंड देन सडनली चिट्टी द रोबोट एंजिलन कम्स एंड मैं पूछता हूँ करीना से कि ये कौन है. एंड जो करीना का रिएक्शन है कि रजनी सर कौन है या चिट्टी कौन है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग है. एंड उसमें एक्चुअली मैं छम्मक छल्लो के अंदर जो मैं डांस करता हूँ शमला बोलते हैं जैसे गले में जो पहनते हैं सर गमछा गमछा सर शमला शमला क्या होता है यार. हाँ उसी तो गमछा टाइप जो मूवमेंट है और जो वॉक है एज अ मैटर ऑफ फैक्ट जीवन जो है वो सब चीज़ें रजनी सर को देखकर ही सीखता है उसके प्रोग्राम में चले जाती है. तो चमक चलो मैं जो डांस भी करता हूँ थोड़ा सा उसी से टेक ऑफ है. सो बहुत इंटरेस्टिंग मेरे हिसाब से वन ऑफ द फनीस्ट सीन्स इन द फिल्म. फनीस्ट मीन्स इट्स अ ट्रिब्यूट टू रजनी सर. But besides that, it looks like really sweet and nice. I hope, I think everybody will really enjoy it. It's really, really nice. I think पुनीत साहब और जी वाले अपने स्टार प्लस में ऋतिक हैं और इंडियाज़ गॉट टैलेंट में किरण जी और धर्म जी. तो मेरे को मैंने सबको हाँ कह दिया. मुझे पता नहीं था कि सब सेम दिन पे ही हैं और रियली मुझे नहीं मालूम था सब सेम टाइम पे आएंगे. मैंने कहा नहीं मैं सब शोज़ पे जाऊँगा क्योंकि मैंने एक दो शो देखे भी हैं. टुकू ने पहले भी बोला था मुझको तो सडनली वो एक ही दिन पे सारे के सारे आ गए. वो जी क्यू का अवार्ड भी फंक्शन था तो मैं तो मुझे मालूम नहीं था मैं किस शो पर आ रहा हूँ किस शो से जा रहा हूँ किससे मिल रहा हूँ किस पे नाचना है किस पे गाना है. व्हेन आई आस्क्ड माय हाउस होल्ड एंड एवरीवन मैं ठीक ठाक किया तो मैं कहा तो हमने काफ़ी अपने आप को बुद्धू बनाया उन शोज़ के ऊपर. बट इट वॉज इन्जॉयबल. बट आई थिंक मैं के बी सी पे जाऊँगा बिकॉज मेरा खुद का बहुत शौक है मेरा लगाव है के बी सी से. साहिल गुजर एंड बहुत मज़ा आएगा अभी जी के साथ. आई डोंट थिंक मैं बिग बॉस में जा पाऊँगा और उनके क्या मुझे समझ नहीं आता कमर कमर में तो जाऊँगा ही नहीं. और दूसरा कौन सा पूछा आपने. नहीं आई डोंट थिंक आई विल गेट टाइम ओनली यार मुझे पता भी नहीं है कब है. आई थिंक 7 तारीख को मैं के बी सी अटेंड कर रहा हूँ और फिर उसके बाद आई थिंक आई एम आउट ऑफ द टाउन एंड सिटी टूर्स गोइंग फॉर सिटी टूर्स. आई डोंट थिंक आई विल बी एबल टू गो देयर दो आई वुड लाइक टू. मैंने एक दिवाली का शो भी किया है स्टार प्लस के. या आई थिंक दीज आर द वंस आई विल बी एबल टू अटेंड. ओके दैट्स इट फॉर द क्वेश्चन. No, we were not able to, you know, speak to the management and get there because our premiere is 25th in London, and at that point of time when we were discussing it, it was to be able to manage to get some song done by Lady Gaga. But then, like I said, it didn't turn out. You know, we didn't have the time and we could not manage it. So that whole thing is not related in any which way to the film. Okay, we'll stop here. I'm sorry, but we'll stop with the question answers now. I would now like to invite the electronic media to come ahead and take a bite from Mr. the Gods of War to get little inspiration for Ram. But my favorite game all time is either tennis or it is FIFA. Shahrukh, talking about the gaming, talking something else. So do you really keep a track after that? Like maybe you talk about.
इसी के जिनके साथ आपका एसोसिएशन होता है जैसे गेमिंग के बारे में, यू रियली कीप अ ट्रैक आफ्टर दैट कि इसका क्या हो रहा है, मर्चेंडाइज की बात करते हैं कि मर्चेंडाइज नहीं, मर्चेंडाइज तो हमारा अपना है, ये मर्चेंडाइज हमने किसी को नहीं दिया है, हमारी साइट पे है, H&M एक एंटरप्राइज कंपनी है, वो हमारे बिगेस्ट डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं, बट मेरा शौक ज़्यादा बिजनेस ज़्यादा ये है कि हमें नई चीज़ें शुरू कर दें, मैं तो बता रहा हूँ कि 5-7 साल के अंदर हर कोई जो है मार्केटिंग के लिए ये सब नई नई चीज़ें आनी पड़ेंगी हमारे देश के अंदर, सो आई एम जस्ट हैप्पी दैट आई कैन पार्टिसिपेट एज वन ऑफ द बिगिनर्स ऑफ ऑल दिस. मैं ये नहीं कहूँगा कोई एक्ट कॉपी करता है, प्रोड्यूसर कॉपी करता है, बट दिस इज गोइंग टू बी द सिस्टम ऑफ मार्केटिंग. आई थिंक मर्चेंडाइजिंग इज गोइंग टू बी अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, गेमिंग इज गोइंग टू बी अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, एंड यही लोग ट्रैक करते हैं, इनका बढ़ता मल्टी बिलियन डॉलर बिजनेस, सो दे आर ट्रैकिंग इट, एंड इफ दे फील दैट दे कैन, यू नो, बॉलीवुड से बड़ा कुछ भी नहीं है क्रिकेट और बॉलीवुड से ज़्यादा, तो अगर बॉलीवुड कोई फिल्म आती है तो इट बिकम्स इन देयर हिट, इनके इंटरेस्ट में हो जाता है कि ये उसको आगे बढ़ाए, सो मैं क्या ट्राई करूँगा, आई थिंक दे विल ओनली मेक श्योर दैट इट गोस फॉरवर्ड, इट विल बेनिफिट देम एंड इट विल बेनिफिट अस. थैंक यू. बिजली से बड़ा है, कंप्यूटर से बड़ा है, उसमें जो पावर है वो बिजली की है, एंड हो सकता है पार्ट टू टाइम, और इसके जो कुत्ते हैं उसमें मैग्नेटिक सक्शन डिवाइसेज हैं, एंड आई थिंक ही कैन इवन सी थ्रू वॉल्स इफ ही वांट्स टू प्रोजेक्ट इट, सो लॉट ऑफ थिंग्स. And because I don't think any question is being asked to me, which is really nice, so I'll give it to the lady who asked me about which game I like the best. So please come over. Sir, mic. Sir, mic. Sir, mic. सर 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 यहाँ पे अरे पहले फोटो लेना तो बाद में लो सर. अभी फोटो भी अच्छा वापस कर ना घर पे भेज देता. खान साहब खान साहब यहाँ पे लो, दूसरा भी है खान साहब सर यहाँ सामने सर एक तरफ सर यहाँ पे सर भाई सर अरे सर इधर इधर हाँ हाँ